أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم نئے چھوٹے چھوٹے دو قسموں کے کو ڈسکس کریں گے جو بہت ہی اچھے سے کلیئر ہوئے اور بڑے کوئکلی رزلٹ ملے. تو جب بھی ہم کیس چیکنگ کرتے ہیں تو اس میں پراپر آبزرویشن پراپر غور کرنی ہوتی ہے کہ کون سی چیز کو ہم نے لینا ہے اور کون سی چیز کو چھوڑنا ہے, کیونکہ پیشنٹ جو ہے بہت زیادہ باتیں بتا رہا ہوتا ہے, اس میں سے کیا لینا ہے کیا چھوڑنا ہے. اس میں ایک ہمارے پاس جو ڈاکٹر سہگل سر کا دیا ہوا فارمولا ہے اس کے مطابق ہے ٹرپل پی, پریزنٹ پرسسٹنٹ پریڈومیننٹ. تو اس بیس پہ ہم اس کو دیکھتے ہیں تو ہمیں بڑے ہی اچھے ریزلٹ ملتے ہیں. تو چلیں آج کا پہلا کیس میں ڈسکس کرتا ہوں آپ کے ساتھ. شام کے بعد کلینک بند کرنے کا ٹائم تھا تو ایک اولڈ ایج لیڈی راؤنڈ اباؤٹ 78-80 کی ایج کی لیڈیز میرے پاس کلینک پہ آئی اور اس نے بتایا کہ میرے پیٹ میں درد ہے اور مجھے ادھر میرے دل اوپر درد ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور بتائیں کیا ہے. کہتی ہیں جی اور کچھ بھی نہیں, بس یہی درد ہے. میں نے کہا کب سے ہوا ہے؟ کہتی ہیں آج دن سے. میں نے کہا جی دن کو کیا ہوا تھا؟ تو انہوں نے کہا جی میں نے گوبھی کے سالن کے ساتھ, کلی فلاور جسے کہتے ہیں, اس کے سالن کے ساتھ کھانا کھایا تو اس کے بعد یہ مجھے تکلیف ہوئی. تو پھر میں نے پوچھا پھر جب تکلیف ہوئی آپ نے کیا کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے 7 اپ کی بوتل لی اور 7 اپ پی میں نے. تو پھر اس سے کیا ہوا؟ اس سے کچھ افاقہ ہوا. تو میں نے کہا پھر اس سے افاقہ تھا تو ابھی کیوں آئی ہیں میرے پاس؟ تو وہ کہتی ہیں کہ ابھی تھوڑا تھوڑا درد ہے, مکمل ختم نہیں ہوا. تو آگے رات ہے, کہیں زیادہ نہ ہو جائے, اس لیے میں آپ کے پاس ہوں آپ کو میڈیسن دیں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں. اب اس پورے کیس کے اندر دیکھیں اس نے کتنی باتیں کی ہیں پیشنٹ نے. اس میں سے ہم نے جو سلیکشن کی صرف ایک بات کو ہی سلیکٹ کر کے ہم اس کی میڈیسن بھی نکالی اور وہ 100% ریزلٹ ہو. ادھر بیٹھے ہوئے 5 منٹ کے اندر اس کے پیٹ کا درد بھی ختم ہوا اور وہ بالکل اچھی کنڈیشن میں اپنے گھر واپس کی. چلے آئیں اس کا انالیسز دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ دیکھیں پیشنٹ کو ہمارے پاس جو ہے وہ کون سی چیز لے کے آئی. میں سکرین شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ. آپ اس کے اندر دیکھیں کہ پیشنٹ کو کون سی چیز میرے پاس لے کے آئی. سوری, دوبارہ سے میں اسکرین شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ. اب یہاں پہ دیکھیں کہ پیشنٹ جو میرے پاس آیا ہے کمپلین کیا لے کے آیا ہے, وہ کون سی ایسی بات تھی جو اس کو میرے پاس لے کے آئی. یہ بہت ہی باریک بینی سی آبزرویشن کرنے والی باتیں ہوتی ہیں. دیکھیں پیشنٹ نے کتنی باتیں بتائیں اور اس میں سے ہم نے ایک ہی بات کو اٹھایا اور اس کیس کو سالو کر لیا. اب دیکھیں پیشنٹ کو تکلیف ہوئی دن کو, وہ آ رہا ہے میرے پاس شام کو. اب جو ہے جب اسے تکلیف ہوئی اس نے 7 اپ استعمال کی تاکہ ٹھیک ہو جائے, لیکن شام جب ہوئی تو اس کو ہلکا کا درد تھا تو وہ میرے پاس آ گئی. کیوں آئی؟ کہیں رات کو زیادہ نہ ہو جائے. تو یہ اس کو فیئر تھا. فیئر کس چیز کا تھا؟ ایکسٹرا ویگنس. ایکسٹرا ویگنس ہوتا ہے کہ بڑھ جانا, بہت زیادہ بڑھنا. تو یہ فیئر تھا ایکسٹرا ویگنس. تو اس کے اندر ہمارے پاس ایک ہی ریمڈی ہے اس روبرک کے انڈر, وہ ہے اوپیم. اوپیم سنگل
की एक डोज देने के 5 मिनट के बाद उसका पेट दर्द और उसका मैदे का दर्द 100% खत्म हो गया। अगर क्लिनिक में बैठे हुए तो उसके बाद वो बिल्कुल तंदुरुस्त होकर वापस गई। तो ये बात होती है, जब पेशेंट तो बहुत सारी बातें बता रहा होता है, उसमें से कौन सी बात हमने लेनी है कौन सी नहीं लेनी, ये हम हमारे पास सैगल साहब ने जो फार्मूला दिया हुआ है ट्रिपल पी का, हमने उसको मद्देनजर रखना होता है। तो आए चलते हैं आगे, एक और ही छोटा सा दूसरा केस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। मेरे क्लिनिक का बिल्कुल पड़ोसी लड़का, जिसकी उम्र तकरीबन 24-25 साल के लगभग थी, मेरे पास आया और बिल्कुल ना कमर के ऊपर हाथ रखा हुआ झुक के आया कि डॉक्टर साहब शदीद दर्द है। मैंने कहा उसे लिटाया, मैंने कहा इधर लेट जाओ, बैठ नहीं सकता था, उसको दर्द था शदीद। मैंने खुद ही उसे कहा कि आप इधर लेट जाओ कोच के ऊपर, तो वो लेट गया। मैंने उसे पूछा बताओ क्या हुआ है, उसने कहा डॉक्टर साहब सख्त तकलीफ है, शदीद दर्द है कमर में, मैं सीधा भी नहीं हो पाता, बैठ भी नहीं पाता, खड़ा भी नहीं हो पाता। मैंने कहा जी अच्छा कब से है ये, आज कम से कम 8-10 दिन से ज्यादा हो गए। अच्छा ठीक है, तो क्या 8-10 दिन पहले क्या हुआ था जब ये आपको तकलीफ शुरू हुई? तो उसने बताया कि उनकी जो है ना किराने की दुकान है, तो वहां पे कुछ चावल की बोरियां चीनी की बोरियां आई हैं, तो उसने ना अपने लेबर के साथ वो उठवा के ना अंदर रखवाई है, तो उसके बाद जो है ना उसको वो दर्द स्टार्ट हुआ है। तो फिर मैंने कहा फिर आपको दर्द हुआ तो फिर आपने क्या किया, ये आपका मसला बना तो क्या किया? कहता पहले तो मैं घर में ही सारे नुस्खे इस्तेमाल किए, जो भी घर में कर सकता था, जो किसी ने बताया, जो घर में कर सकता था मैंने सब कुछ किया, लेकिन मुझे आराम नहीं आया। फिर मैं एक डॉक्टर के पास चला गया, तो एलोपैथी के डॉक्टर के पास चला गया, वहां से इंजेक्शन भी लिया, उसने टैबलेट भी दिए, लेकिन मुझे आराम थोड़ा सा आराम लगा, फिर दर्द वैसे ही, जब तक उस दवाई का असर आया तो ठीक था, फिर वैसे ही। मैंने कहा ठीक है, फिर उसके बाद जब दर्द ठीक नहीं हुआ तो वो एक सर्जन के पास चला गया कि कहीं ये गुर्दे का दर्द तो नहीं है, तो सर्जन ने भी आगे से पेन किलर दी और जो वक्ती फायदा हुआ उसको, लेकिन उसको कंप्लीट राहत ना मिली। अभी भी वो जब मेरे पास आया तो वो शदीद दर्द की कंडीशन में था। मैंने उससे पूछा तो अभी आप मेरे बिल्कुल पड़ोसी हो तो आपको पहले मेरे पास आना चाहिए, तो आप अभी आ रहे हैं? तो उसने कहा कि डॉक्टर साहब मैंने घर में भी अपना सारा चारा किया है, मैंने घर की तमाम रेमेडीज जो इस्तेमाल की हैं, जो कुछ हो सकता था डॉक्टर के पास भी गया, मैं आपके पास आया हूँ, आप बताएं क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है? तो ये था केस, चले इसका एनालिसिस देखते हैं बहुत अच्छे से, और विद इन 15 मिनट्स ये केस 100% क्लियर होके क्लिनिक से बिल्कुल बाहर था, वो अपने घर गया और बिल्कुल ठीक था, और आते हुए उसने बिल्कुल ना ऐसी कंडीशन में बिल्कुल झुका हुआ और कमर के ऊपर हाथ रख के आया था। तो ये होम्योपैथी का कमाल है, चलें इसके एनालिसिस की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं इसका एनालिसिस। जी तो आप देखें पेशेंट ने क्या बताया था, पेशेंट ने बताया था
उस उनकी किराने की दुकान है, तो वहां पे उन्होंने चावल की बोरियां और जो चीनी की बोरियां जो है ना वो अपनी लेबर के साथ उठा के शिफ्ट करवाई, तो उसकी वजह से उसको दर्द हुआ। तो अब देखिए क्या हुआ है, उसको इंजरी हुई है और अभी तक उसमें कंटिन्यूटी है, अभी तक वो चल रही है। डिलुजन इंजरी बीइंग इंजर्ड हमारी थेरेपी के अंदर रुब्रिक है, तो ये रुब्रिक मैंने अप्लाई किया, डिलुजन इंजरी बीइंग इंजर्ड। फिर वो कह रहा था कि डॉक्टर साहब शदीद दर्द है, वो झुका हुआ आया, हाथ रखा हुआ है, डॉक्टर साहब शदीद दर्द है। एक्स्ट्रावेगेंस क्या होता है? बेसिकली इसका मतलब होता है फजूल खर्ची करना, लफ्जी मानो में। लेकिन रेफरी की जुबान में आप जब इसको रूब्रिक को देखेंगे तो वहां पे इसका मतलब हम ये लेंगे कि जिसम हद से ज्यादा फजूल खर्ची कर रहा है, जो काम नहीं करना चाहिए वो कर रहा है। कैसे? पेन है नॉर्मल, ठीक है, कोई इतना मसला नहीं है, लेकिन वो हद से ज्यादा है तो वो जिसम भी फजूल खर्ची कर रहा है, तो ये एक्स्ट्रा वेगस आता है कि बहुत शदीद दर्द है। पेशेंट का यही वरी होता है, डॉक्टर साहब शदीद दर्द है, शदीद का जो लफज आता है ना शदीद, वहां पे हम एक्स्ट्रा वेगस लेते हैं। फिर आगे जो पेशेंट ने बात, जब मैंने उससे पूछा कि आप बताओ कि इतने दिन हो गया है आपने क्या किया है, तो उसने कहा कि पहले मैंने होम रेमडीज जितनी थी वो मैंने इस्तेमाल की, जैसे नानी दादी बताती हैं कि ये कर लो वो कर लो, वो मैंने सारी की, तो उससे मुझे फायदा नहीं हुआ। फिर उसने एक डॉक्टर के पास गया, एमबीबीएस डॉक्टर के पास गया, उसने भी कोई इंजेक्शन दिए, टेबलेट दी, लेकिन उससे वक्ती फायदा हुआ, फिर उसको तकलीफ हुई, फिर वो सर्जन के पास चला गया, कहीं ये गुर्दे का दर्द तो नहीं है, लेकिन उसने भी जो दवाई दी उससे फायदा नहीं हुआ। अब वो मेरे पास आया तो मैंने ये सवाल किया कि इतने दिनों गुजर चुके हैं, आपको तकलीफ थी, मेरे तो बिल्कुल आप क्लिनिक के साथ आपका घर है, तो आप में कहता है डॉक्टर साहब मैंने हर चीज करके देख ली, होम रेमडीज भी करके देख ली, डॉक्टर्स को भी देख लिया, मैं आपके पास हूँ, आप मेरे लिए कुछ करें। तो ये थी डिलीजन हेल्प कॉलिंग फॉर। तो रेमडी हमारे पास आई प्लाटीना, तो प्लाटीना 200 की एक ही डोज दी मैंने उसको पेशेंट को, और 15 से 20 मिनट के अंदर वो बिल्कुल सही चलता हुआ अपने घर गया, और जो उसकी कंडीशन थी अपनी कमर के ऊपर हाथ रख के झुक कर आया था वो बिल्कुल सॉल्व हो गई, और आज दिन तक वो पेशेंट बिल्कुल सही है। तो ये थे छोटे छोटे दो केस, देखें थोड़ी सी मेहनत करें, थोड़ा सा देखें तो बिल्कुल केसेस आपके निकलते हैं, तो इसमें मेहनत की जरूरत है, और जितने ज्यादा रूब्रिक्स आपको आते होंगे और उनका प्रॉपर इस्तेमाल, वैसे तो आप जो भी रूब्रिक लगाएंगे आपके सामने रेमडीज तो आ जाएंगी, लेकिन जब तक आप प्रॉपर रूब्रिक्स को यूज नहीं करेंगे आपकी रेमडीज कभी भी सही नहीं हो सकती। इसलिए इसको मेथड, बहुत ही प्यारा मेथड है जो सैगल सर ने हमें दिया, तो सैगल सर के लिए भी हम दुआगो हैं। तो उसके बाद जो हमारे उस्ताद मोहतरम्स हैं जिनसे मैंने सीखा, मैडम नीलम अवतार सिंह हैं, मैडम सरमान हैं, मुथारो सर हैं, और डॉक्टर श्यामल किशोर सर हैं, इन सब से मैंने बहुत कुछ सीखा। ये उन्हीं की बदौलत है कि मैं आज जो है आपके इस प्लेटफॉर्म पे प्रेजेंटेशन देता हूँ, और आप लोग भी अप्रिशिएट करते हैं ऐसे, और मजीद आप कहते हैं कि डॉक्टर साहब मजीद से मजीद ज्यादा वीडियो डालें, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा, जो जो टाइम मिलेगा मैं आपके साथ ना नए नए केस शेयर करूंगा। थैंक यू।